हेलो राम राम सारा ने स्वागत है थारा सुशीला ढाका ब्लॉग्स में। चलो शुरू करा आज को आज ब्लॉग। के बनाओ दे मां सुखी दासी हाल में दवाई बनाओ काली मिर्च की खांसी की के काली मिर्च ली है के हाँ कितनी की ली है 10-15 ली है 10-15 काली मिर्च ने कूट लियो है फिर घी डाल ले स्यूं। अच्छा कटोरी में 1 चम्मच के 1 चम्मच घी ठीक है। घी खराब जी देना मां गिर दियो। अच्छा और घी डालिए मम्मी 1 चम्मच। इधर काली मिर्च ने नानी पीस ली है कूट ली है दरदरी इसी पे कूटनी है दरदरी सी। मेरी मां तो मेरी दादी नहीं सी दवाई थारी माँ को नुस्खो है के हाँ मेरी दादी ने देती सी दवाई भाई मार नानी को नुस्खो है। नानी तो बेचारा गया अब बांगा ट्राई करा मैं नुस्खा सूखी खांसी बिंगो एकदम सही इलाज है। मैं भी करके देखे मैंने भी मम्मी 2 दिन घूमती वो बना के दियो। अब घी हो गया पूरो करो अब गेर दी काली मिर्च। अब 1 चम्मच है जिसको आप आटो लेना है वो आटो भी गूंद लिया बढ़िया तरीका में। गैस कर दिया बंद क्योंकि आटो सगा सगा गेरते ही सीख जावा है। अब गेर दिया चीनी 1 चम्मच ही के हाँ 1 चम्मच चीनी ताकि की खाई जाए खा ना रहूं। तो यहाँ काली मिर्च को और यहाँ आटे को यहाँ हलवो सो बन जाए बहुत ही स्वाद हो है। मैंने भी मम्मी बना के दियो पिछली बारी खांसी हुई तो बाखला निकल दे। हाँ फिर ढक्कन दे दिया भाप है निकलनी नहीं चाहिए तो थोड़ो सो न्यून सोरे वे चन्ना खा ले वे यही खाना है नहीं कि खाना है सीधो ही खाना है। दूध दा सारो सारो की पी लियो नहीं फिर बाद में लास्ट में खा गए सीधो सोनो ही हुआ है। ठंडो जमा ठंडो खा लियो बोले हाँ जम्मा ठंडो एडो भी खास को लेकिन इनके ऊपर कोई पानी भी कौन पीनो है बस खा के सो जाओ दिन का दिन का खांसी त्याग।